Hello students, in the last class we have seen the molecular orbital diagram for oxygen. Let's recall that. Here you will find the oxygen molecule O2 which is formed by the combination of the oxygen atom. Here in MOT, in molecular orbital theory, you will find that the molecule is formed by the, this one is the atomic orbital, one S2 containing 2 number of electron, and this is another atomic orbital containing again 2 electrons. And these s orbitals, this is the atomic orbitals, 2 atomic orbital is going to combine, and the combination takes place in 2 ways, that is by the addition and also by or by the subtraction. If it is addition is taking place, then you will be getting a sigma molecular bond, okay, sigma 1s2 molecular orbital. And in this case, if the subtraction is taking place, then you will be getting a sigma, this star asterisk represents the antibonding, sigma antibonding molecular orbital, okay, this is 1s2. In the same way, because here in the oxygen atom, we know that 1s2 is there, 2s2 orbital is there, and here p subshell is there containing 3 orbitals, okay. In this case also, in this atom also, it contains the same number of atomic orbitals. Now in the first case, we will find that this one has been combined first mein yahan pe. Then the combination of these two takes place. In the second case, 2s2 combine hoga, they dono combine honge. Same way, by the addition, sigma bond is formed, sigma 2s2 molecular orbital will be formed, and by the subtraction, you will be getting a antibonding, sigma antibonding 2s2 molecular orbital. And when we will go for the p subshell, here 3 orbitals are there, and these 3 orbitals, atomic orbitals, jitne combine hote hai, that much molecular orbitals jo hai, aapko milenge. How many atomic orbital? Yahan pe 6 atomic orbital hai, so you will be getting the 6 molecular orbital. In the same way, subtraction, addition se jo hai, aapko sigma, ek to milega sigma 2pz, kyunki yahan pe total 6 orbitals hai, to 3 hoga bonding of 3 hoga antibonding. So among the 3 bonding, you will find one is the sigma, that means they undergo sidewise, axial overlapping, and the 2 of them, that is 2px and pi 2py, they undergo sidewise overlapping. Pi kabhi bhi sidewise overlap hoga, aur jo hai sigma jo hai head to head overlap hoga, or end to end overlap. Jahan sigma form, yahan pe sigma pz orbital hai, 3 orbitals are there, sigma form hua kyun, yahan head to head pz orbital aapas mein head to head overlap hua, okay. But in this case pi, in the same way here also pi star, that means antibonding 2px and pi antibonding 2py jo hai form hua hai by sidewise overlapping, okay. And the sigma star 2pz form by the head to head overlapping. So, karke yahan sigma bond form hua, z hamesha sigma bond, px and py they will form a pi bond in the case of bonding as well as in the case of antibonding, okay. So, yahan pe total 4 electrons hai, yahan pe total 4, you will take the total, kitna hua total, 8 hua, to aap fill karenge, fill karte jayenge, to aap dekhenge ki yahan pe 8 complete hua. Filling kaise hoga, dono electron aap seedhe yahan pe nahi dalenge, jahan degenerate orbital hota hai, wahan pe you will follow the Hund's rule. Jab tak single occupied nahi ho jata hai orbitals, pairing will not take place, okay. Like this, you have to draw the molecular orbital diagram for O2. ओके, इन द सेम वे F2 के लिए भी बना सकते हैं, Ne2 के लिए भी. आई विल से Ne2 जो है डज नॉट, इट इज अनस्टेबल, लेटर ऑन आई विल एक्सप्लेन, बट फॉर दीज 3, फॉर O2, F2 एंड Ne2, यू विल फॉलो द सेम ट्रेंड. दैट मीन्स PZ नीचे रहेगा, बाकी सब तो सब में सेम रहेगा, PZ नीचे रहेगा, PX एंड PY उसके बाद रहेगा, ऊपर वाला जो एंटीबॉन्डिंग के लिए सेम रहेगा फॉर ऑल द एलिमेंट्स मॉलिक्यूल्स, दैट इज O2 के C2, B2 बोरोन के मॉलिक्यूल्स एंड नाइट्रोजन, दे विल फॉर्म इन डिफरेंट वे, केवल डिफरेंस किस सेंस में है, PZ इनका एनर्जी, PZ का एनर्जी जो है हाइयर है, पाई और PX और PY का जो है कम है, तो एनर्जी कम होने से पाई PX नीचे आ जाएंगे, और Z का जो है इन केस ऑफ नाइट्रोजन एंड अदर, नाइट्रोजन मीन्स द एटमिक नंबर लेस देन नाइट्रोजन, जिसका भी नाइट्रोजन और उससे लेस जो है, दे विल हियर चेंज विल अकर, और हाइयर जिसका है ऑक्सीजन एंड हाइयर देन, तो वहाँ पे जो है सेम फॉलो होगा, PZ पहले होगा, पाई
टू पी एक्स उसके बाद एंड पाई टू पी वाई, दोनों का इक्वल एनर्जी है, तो कॉन्फ़िगरेशन जब हम लिखेंगे तो इक्वल डालते हैं इन दोनों के बीच में. ओके, दिस इज द वे. अभी नाइट्रोजन के बनाते हैं, फॉर एग्जाम्पल एन टू का आ गया इंस्टेड ऑफ दिस वन, अगर ओ टू की जगह एन टू है तो वाट यू विल राइट, कैसे लिखना है, ओनली चेंजेस कहाँ बनाना है, मैंने कहा था ओनली चेंजेस कहाँ करेंगे. एन टू मीन्स टू एटम्स ऑफ नाइट्रोजन इज गोइंग टू कम्बाइन. ओके, नाइट्रोजन एटमिक नंबर 7, 1s2, 2s2, 2p, 3. हियर ऑल्सो 1s2, 2s2, 2p3. ओके, तो यहाँ पे चेंजेस जो है, ये फर्स्ट एटमिक ऑर्बिटल सेम रहेगा, सेकेंड एटमिक ऑर्बिटल्स जो है कंबाइन हुआ, सेम मॉलिकुलर ऑर्बिटल विल बी फॉर्म्ड. बट हियर यू विल फाइंड ऑक्सीजन, इन द केस ऑफ ऑक्सीजन देयर 2p4 था, दैट मीन्स टोटल 8 इलेक्ट्रॉन्स वेयर देयर, बट नाउ हियर ओनली 6 इलेक्ट्रॉन विल देयर. एंड नाइट्रोजन के केस में ऑलरेडी मैंने कहा था चेंजेस कहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा. पहले आप पाई बनाएंगे, पाई टू पी एक्स एंड पाई टू पी वाई बनाएंगे, देन कम्स द सिग्मा टू पी जेड जेड सिग्मा, वो याद रखिए. ओके, तो यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन्स 6 थे, तो रिमूव. अभी हो गया पी में फर्स्ट एटमिक ऑर्बिटल मैंने लिख दिया 2p3, हियर इट इज 2p3. ओके, 3 इलेक्ट्रॉन्स जो है पी सबशेल में है, एंड इस नाइट्रोजन के भी पी सबशेल में 3 इलेक्ट्रॉन्स है. नाउ दे आर गोइंग टू कंबाइन. कंबाइन हुआ, फर्स्ट टोटल 6 है, तो 1, 2, 3, 4 हो गया, देन 5, 6 कंप्लीट हो गए. दैट मीन्स एंटी बॉन्डिंग में कोई भी इलेक्ट्रॉन्स नहीं रहेंगे. ओके, लाइक दिस यू हैव टू फिल फॉर N2, मॉलिकुलर ऑर्बिटल फॉर N2. अगर प्लस आ गए, याद रखना, अगर N2 प्लस आ गए तो वन विल बी इन दिस फॉर्म, वन ऑफ द एटम ऑफ नाइट्रोजन विल बी इन दिस फॉर्म एंड अनदर विल बी इन आयोनिक फॉर्म. तो दैट मीन्स यहाँ पे कन्फिग्रेशन एटमिक नंबर 7 रख के करेंगे, यहाँ पे एटमिक नंबर 6 रख के करना है, तब इलेक्ट्रॉन्स की जो नंबर है फ्रॉम हियर इट विल बी दिस विल हैविंग ओनली 1 इलेक्ट्रॉन लेस हो जाएगा, दैट मीन्स यहाँ पे 2 होगा. तो फिलिंग जो है आप ऐसे ही करेंगे. तो यहाँ पे आप देखेंगे इट इज़ सभी जगह पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है. ओके, फ्रॉम दिस डायग्राम यू कैन फाइंड आउट द बॉन्ड ऑर्डर. इट इज हाफ ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द बॉन्ड ऑर्डर इज हाफ ऑफ द नंबर डिफरेंस इन द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन द बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स एंड द नंबर ऑफ द इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन द एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स. ओके, तो इलेक्ट्रॉन्स अगर N2 का फॉर एग्जाम्पल यू आर आस्क्ड टू फाइंड आउट द बॉन्ड ऑर्डर फॉर N2, तो आप कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले यू विल कैलकुलेट फॉर बॉन्डिंग के लिए कितने, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर इन बॉन्डिंग. तो बॉन्डिंग के लिए आप एस्ट्रिक वाला साइन जहाँ पे लगा है दैट रिप्रेजेंट्स द एंटी बॉन्डिंग, और जिसका और कह सकते हैं जिसका एनर्जी ज़्यादा है देन द एटमिक ऑर्बिटल वो होगा एंटी बॉन्डिंग, जिसकी एनर्जी कम है करके हम नीचे बनाते हैं एनर्जी इसे बॉन्डिंग के लिए और एंटी बॉन्डिंग को ऊपर बनाते हैं. तो यहाँ पे एनर्जी जिसके कम है, आप देखेंगे हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर, 2 बॉन्डिंग, 3, 4, देन 5, 6, 7, 8, 9, 10. टोटल हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर इन बॉन्डिंग, 10 इलेक्ट्रॉन्स आर देयर. एंड इन एंटी बॉन्डिंग 1, 2, 3, 4, ओनली 4 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर देयर. सो हियर यू विल बी गेटिंग 6, दैट इज इक्वल्स टू 3. ठीक है, तो ये नाइट्रोजन का आप ऐसे निकालेंगे, कोई भी केस में हो. ऑक्सीजन का O2 भी, सुपर ऑक्साइड्स का भी आपको निकालना हो सकता है. पर सुपर ऑक्साइड्स मीन्स दिस इज द सुपर ऑक्साइड, दिस इज द परऑक्साइड. इसका कॉन्फ़िगरेशन आपको केवल चेंजेस करना है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है लिखना है आपको. ठीक, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के बाद बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, यू हैव टू फाइंड आउट. देन यू हैव टू बॉन्ड ऑर्डर निकाल देंगे, उसके बाद यू कैन फाइंड आउट द स्टेबिलिटी, बॉन्ड लेंथ, ओके, एंड बिहेवियर, वेदर इट इज़ बिहेविंग एज ए पैरामैग्नेटिक और बिहेविंग एज ए डाई मैग्नेटिक. अब मैं बताती हूँ कि कैसे.
ठीक है. फॉर एग्जाम्पल अगर इस केस में देखते हैं, बॉन्ड ऑर्डर क्या है था, थी तीन था. ओके द थ्री, द वैल्यू थ्री शोज दैट देर आर, अगर होल नंबर वैल्यू है थ्री बॉन्ड्स, तो नाइट्रोजन में कितने बॉन्ड्स होते हैं, थ्री. ओके बॉन्ड ऑर्डर, नेक्स्ट इट टेल्स अबाउट द स्टेबिलिटी. बॉन्ड ऑर्डर टेल्स अबाउट द स्टेबिलिटी. बॉन्ड ऑर्डर से कैसे, अभी हम कैसे निकालेंगे स्टेबिलिटी ऑफ द गिवन मॉलिक्यूल. ठीक है, स्टेबिलिटी कैसे पता चलेगा, अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन द बॉन्डिंग ऑर्बिटल, इफ इट इज मोर देन द एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स, देन वी विल से द मॉलिक्यूल इज स्टेबल, दैट मीन्स दे एग्जिस्ट. बट रिवर्स ऑफ दिस इज इफ द बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स जो है कम है कंपेयर टू एंटी बॉन्डिंग, और द बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू द एंटी बॉन्डिंग, ये दोनों केस में इट इज दिस वन, इन दिस इट इज अनस्टेबल. ठीक है, द मॉलिक्यूल इज अनस्टेबल, इन दिस केस द मॉलिक्यूल इज स्टेबल. जीरो भी आया दैट मीन्स इक्वल है, दैट मीन्स ज़्यादातर केस में क्या होगा, जीरो आता है, इक्वल होगा. तो क्योंकि दोनों बॉन्डिंग माइनस एंटी बॉन्डिंग अगर जीरो हो गया, दोनों सेम वैल्यू है, दैट मीन्स यू विल बी गेटिंग द वैल्यू जीरो. जीरो के केस में अगर बॉन्ड ऑर्डर जीरो आया, दैट मीन्स इट इज़ अ अनस्टेबल मॉलिक्यूल. ओके देन कम्स द बॉन्ड लेंथ. बॉन्ड लेंथ जो है कैसे पता चलेगा, बॉन्ड ऑर्डर अगर आपका ज़्यादा है, बॉन्ड लेंथ आपका कम होगा. रिमेंबर इट इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, इफ बॉन्ड ऑर्डर इज मोर बॉन्ड लेंथ विल बी लेस, एंड बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या होगा, ज़्यादा होगा. ठीक है, क्योंकि जितना ज़्यादा बॉन्ड्स होगा उसको तोड़ना उतना ही मोर एनर्जी इज रिक्वायर्ड. अगर सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है एंड ट्रिपल बॉन्ड है, दैट मीन्स वेयर मोर एनर्जी इज रिक्वायर्ड इन केस ऑफ ट्रिपल बॉन्ड, क्योंकि तीन बॉन्ड्स को तोड़ना मोर एनर्जी इज रिक्वायर्ड टू ब्रेक दैट बॉन्ड. ओके दैट मीन्स बॉन्ड ऑर्डर, फ्रॉम द बॉन्ड ऑर्डर वी कैन फाइंड आउट द, वी कैन कंपेयर द बॉन्ड लेंथ. कैसे, मोर द बॉन्ड ऑर्डर लेसर विल बी द बॉन्ड लेंथ, एंड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी. दैट मीन्स मोर द बॉन्ड ऑर्डर मोर विल बी द बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी. ओके दिस इज अबाउट द बॉन्ड लेंथ. बॉन्ड लेंथ कैसे बोलेंगे, मोर द बॉन्ड ऑर्डर लेसर विल बी द, लेसर विल बी द बॉन्ड लेंथ. ओके understood. Now we'll see the next, that is the behavior. Okay, the magnetic behavior. In this case, in N2, here you will find all the electrons are paired, even in bonding as well as in antibonding, all the electrons are paired. So you can say that N2 is a dimagnetic. Why? Because they have paired electron. Whereas in case of oxygen, you will find that ek electron yahan pe tha. That means it is paramagnetic. That means they are attracted towards the magnetic fields in case of oxygen O2, where this one will not be attracted. Okay, this is about the bond order. From the bond order you can find out the stability. Okay, then the bond length, bond dissociation energy. Okay, and one more thing is there in the question, jo hai textbook mein question se compare the stability aata hai, compare the stability of few molecules given to you. इवन O2+, इन चार मॉलिक्यूल्स के जो है आपको कंपैरिजन करना है. तो कंपैरिजन करेंगे स्टेबल कौन सा है, कौन स्टेबल नहीं है. दैट मीन्स यहाँ पे तो सभी जो है एग्जिस्ट है, किसी का आंसर जो है जीरो नहीं आता है आपको. लेकिन याद रखना है जिसका बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा होगा, मोर द बॉन्ड ऑर्डर मोर विल बी द स्टेबिलिटी. तो आपको सबका बॉन्ड ऑर्डर निकालना होगा. बॉन्ड ऑर्डर निकालने के बाद आपको देखना होगा कि विच वन हैज़ द हायर बॉन्ड ऑर्डर. जिसका बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा है दैट वन विल बी मोर स्टेबल. तो आप अरेंज करना है स्टेबिलिटी के अनुसार, ओके वैल्यू के अनुसार, बॉन्ड ऑर्डर का वैल्यू के अनुसार आप स्टेबिलिटी अरेंज कर सकते हैं डिक्रीजिंग ऑर्डर, और जैसा क्वेश्चन पूछा जाता है इंक्रीजिंग ऑर्डर या डिक्रीजिंग ऑर्डर. अंडरस्टूड. ओके नाउ विल सी द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. अभी एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, फॉर एग्जाम्पल ये चारों का आ गया, तो आप जो है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बनाकर बैठेंगे तो मुश्किल हो जाएगा, इट विल टेक मोर टाइम. Okay, so in that case, what you will do, you should know how to write the electronic configuration. ठीक है, directly हम electronic configuration of a molecule. For example, अभी आपने सीखा था
इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन ऑफ नाइट्रोजन के बारे में सीखा था, नाइट्रोजन एटम हम कैसे लिखते थे, 1s2, 2s2, 2p3. बट नाउ यू आर आस्क्ड टू राइट द इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन फॉर अ मॉलिक्यूल. मॉलिक्यूल्स के कैसे लिखेंगे, इन टर्म्स ऑफ मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, मॉलिक्यूल्स में इलेक्ट्रॉन्स के अरेंजमेंट कैसे है. तो इन केस ऑफ नाइट्रोजन, कार्बन C2, नाइट्रोजन मॉलिक्यूल, कार्बन मॉलिक्यूल B2 मॉलिक्यूल एंड सो ऑन BE2 लाइक दैट. ओके, द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आई एम गोइंग टू राइट फॉर दिस एंड आई एम गोइंग टू राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फॉर O2, F2 एंड NE2. ओके, एंड हियर इवन हीलियम, अदर एलिमेंट्स, लिथियम Li2, बट इन दिस केस HE2. ओके, एंड H2. हियर द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन दिस केस, फर्स्ट में हम क्या करेंगे, सिग्मा बॉन्डिंग 1s2, नेक्स्ट सिग्मा एंटी बॉन्डिंग 1s2, दोनों रहेगा बॉन्डिंग एज वेल एज एंटी बॉन्डिंग. ठीक, फिर क्योंकि दो नाइट्रोजन है, दोनों नाइट्रोजन में इसमें भी 1s2 था, इसमें भी 1s2 था, दोनों कंबाइन हो गए तो यू विल बी गेटिंग 2 मॉलिकुलर ऑर्बिटल. ठीक, नेक्स्ट सिग्मा, नेक्स्ट क्या है, 2s2. तो फर्स्ट में जब भी आपको पूछा जाता है कोई भी मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो आप एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन पहले लिख देंगे. ठीक है, 2s2, देन सिग्मा स्टार 2s2, देन नाइट्रोजन, एंड इन दिस केस पाई पहले आएगा. ओके, पाई 2px इक्वल डालेंगे आप. ओके, पाई 2py, देन कम्स सिग्मा 2pz, देन पाई 2px*, ओके, एस्ट्रिक एंटी बॉन्डिंग, एंड पाई स्टार 2py, एंड लास्ट कम्स द सिग्मा 2pz*, एंटी बॉन्डिंग सिग्मा 2pz. तो ये था कॉन्फ़िगरेशन फॉर N2, C2, B2, BE2, Li2, HE2, H2. ठीक है, चेंजेस यहाँ तो सब जगह कॉमन है, यहाँ तक इन दो एलिमेंट के, क्योंकि यहाँ पे जो है पी ऑर्बिटल नहीं है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम होगा यहाँ पे, चेंजेस आएगा ये तीनों में. एंड हियर वेयर द चेंजेस विल अकर, अप टू हियर इट इज सेम फॉर दिस वन ऑल्सो, इसके लिए भी सेम ही होगा. ओके, दैट मीन्स सिग्मा 1s2, सिग्मा एंटी बॉन्डिंग 1s2, देन कम सिग्मा 2s2, देन सिग्मा एंटी बॉन्डिंग 2s2. ओके, देन कम्स, यस, आफ्टर दिस सिग्मा 2pz, देन कम्स द पाई 2px इक्वल टू पाई 2py, एंड देन पाई एस्ट्रिक, दैट मीन्स एंटी बॉन्डिंग 2px इक्वल टू पाई एंटी बॉन्डिंग 2py, एंड देन कम्स द लास्ट सिग्मा 2pz. ठीक, तो डिफरेंस आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे. ओके, यहाँ पे ये दो केस में आप डिफरेंस देखेंगे, बाकी सभी जो है इनका इक्वल रहता है. ठीक, अभी फॉर एग्जांपल कीपिंग दिस वन, वी कैन राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ द गिवन मॉलिक्यूल्स. ओके, तो कैसे लिखेंगे, फॉर एग्जांपल आपको पूछा गया है राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फॉर द मॉलिक्यूल HE2 पूछा गया, तो हाउ टू राइट, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो है HE2 मीन्स HE2, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, HE लिखेंगे, देन यू विल राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हर एक एटम्स का लिखेंगे, उसके बाद यू विल फाइंड आउट द टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे कितने हैं, टोटल 4 इलेक्ट्रॉन्स है, क्योंकि इसके एटमिक नंबर कितना है, 2 है, तो दोनों में 2 हुआ, तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज 4. तो आप क्या करेंगे, शुरुआत करेंगे सिग्मा, यस, 1s2 हो गया, 1, 2, देन 3, 4 हो गया, दैट मीन्स द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज HE2 इज द फॉर HE2 मॉलिक्यूल इज दिस, फॉर दिस वन इज फॉर HE2 द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फॉर HE2. अभी बॉन्ड ऑर्डर निकालो बोलने से, हाउ यू विल फाइंड आउट द बॉन्ड ऑर्डर, यस, बॉन्ड ऑर्डर इक्वल्स टू हाफ of the difference between the electron present in the bonding and the antibonding. ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में कितने हैं, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर, 2, एंड एंटी बॉन्डिंग में हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर, 2. हियर यू विल बी गेटिंग द आंसर 0. 0, दैट मीन्स
He2 is an unstable molecule. It does not exist. क्योंकि He2 कभी available नहीं है. Never it exists in the form of He2. It is always in monoatomic form. ठीक है. He, helium, neon, argon हमेशा monoatomic रहते हैं. यहाँ पे हमें bond order क्या मिलता है? Zero. तो zero show कर रहा है such elements, such molecule does not exist. ओके लाइक दिस. अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में, क्वेश्चन आता है हाउ यू कैन से दैट द He2 शो दैट He2 एंड Ne2, इवन Ne2 डज नॉट एग्जिस्ट. इस केस में भी यू विल बी गेटिंग द आंसर जीरो. रीजन इज दैट इन द हियर यू विल बी गेटिंग फॉर एग्जाम्पल Ne2 का इस केस से निकाल के बताते हैं कैसे करेंगे. Ne2 मीन्स Ne एंड Ne. ओके हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर? ईच ऑफ द एटम इज हैविंग द 10 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ओके तो 10 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आप टोटल ले लीजिए, कितना इलेक्ट्रॉन्स है आपको पता चल गया, टोटल 20 इलेक्ट्रॉन्स आते हैं Ne2 में. तो आप फिल करना शुरू करिए. सबसे पहले सिग्मा 1s2 दो हो गया, देन सिग्मा स्टार 4, देन सिग्मा 2s2, देन सिग्मा स्टार एंटीबॉन्डिंग 2s2, टोटल 1 2 3 4 5 6 7 8. देन कम्स सिग्मा 2pz, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन? अगेन 2 इलेक्ट्रॉन्स. ओके तो 8 9 10 हो गया यहाँ पे. नेक्स्ट कम्स द दिस वन पाई 2px इक्वल टू पाई 2py. तो इस केस में आप फिलिंग एक साथ नहीं करेंगे. फॉर एग्जाम्पल यहाँ हमें तो 2 2 4 5 6 7 8 9 10 हो गया. रिमेनिंग हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर लेफ्ट आउट? 20 है, 10 इलेक्ट्रॉन्स लेफ्ट आउट है. तो आप जब भी फिल करेंगे 1 2 3 4 ऐसे फिल करेंगे, एक एक देंगे, क्योंकि यहाँ पे डीजेनरेट ऑर्बिटल है. हियर द फिलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टेक प्लेस फॉर सिंगली ऑक्यूपाइड, देन ओनली द पेयरिंग टेक्स प्लेस. ठीक है, तो यहाँ पे टोटल कितना हो गया आपका जो है, टोटल हो गया है 14. ओके नाउ कम्स द नेक्स्ट पाई स्टार 2px अगेन 2 एंड पाई स्टार 2py अगेन 2. ठीक, क्योंकि यहाँ पे मुझे पता था फुल्ली हो जाएगा, एक्चुअली लिखना चाहिए कैसे, यहाँ पे हो गया 14, देन 15 16 17 18, ऐसे ही आप लिखेंगे. ओके नाउ कम्स द हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स लेफ्ट आउट? 18 हो गया, तो 20 था हमारा, तो हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स लेफ्ट आउट? 2 इलेक्ट्रॉन्स लेफ्ट आउट. सो हियर यू विल बी गेटिंग अगेन 2, फुल्ली पैक्ड, सभी जो है पेयर्ड भी है. यहाँ पे आप देखेंगे बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, बॉन्ड ऑर्डर अगर निकालेंगे यू विल बी गेटिंग, अगर बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स हम कैलकुलेट करेंगे यहाँ 2 + 2 = 4, देन 5 6 7 8 9 10. ओके एंटी बॉन्डिंग में भी आप देखेंगे हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट, 2 3 4, देन 5 6 7 8 9 10. इन दिस केस ऑल्सो यू विल बी गेटिंग द सेम आंसर 0. तो ये रीजन देना होगा वाई द हीलियम He2 मॉलिक्यूल एंड Ne2 मॉलिक्यूल डज नॉट एग्जिस्ट. ओके क्यों अनस्टेबल है, यू हैव टू राइट द कन्फिग्रेशन. इवन द कंपेयर, अभी एग्जामिनेशन में आता है कंपेयर द स्टेबिलिटी, तो कंपेयर द स्टेबिलिटी के लिए भी आपको क्या करना है, ओनली यू हैव टू राइट द नो नीड ऑफ, अगर डायग्राम पूछा है देन ओनली यू हैव टू ड्रॉ द डायग्राम. अगर दे आर आस्किंग ओनली कंपेयर द स्टेबिलिटी ऑफ द गिवन O2 O2 - O2 - 2 सुपर ऑक्साइड्स एंड पर ऑक्साइड इट इज आस्ट, तो नो नीड ऑफ राइटिंग ड्रॉइंग ऑल द डायग्राम, सिंपली यू कैन राइट दिस कन्फिग्रेशन अकॉर्डिंग टू यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होगा, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है 16 होगा, दैट मीन्स 8 + 8, इन दिस केस 8 + 9 क्योंकि 1 एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इज द, इन दिस केस यू विल बी गेटिंग 17 इलेक्ट्रॉन्स एंड हियर यू विल बी गेटिंग 2 एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन. ओके 9 + 9 दैट मीन्स 2 एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, हियर यू विल बी गेटिंग द आंसर 18. ठीक, तो यहाँ पे 16 है, यहाँ 17 है, यहाँ 18 है, तो आप उस अकॉर्डिंगली जो है आप फिल करते जाएंगे एक एक करके, जब तक 16 नहीं होता फिल करेंगे, जब तक 17 नहीं होता तब तक फिल करेंगे, देन जब तक 18 नहीं होता फिल करेंगे, देन यू हैव टू फाइंड आउट द बॉन्ड ऑर्डर. और आप देखेंगे कि किसका बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज़्यादा है, दैट विल बी मोर स्टेबल. ओके अगर कंपेयर द स्टेबिलिटी आता है तो आप उसके अनुसार लिखेंगे. डू नॉट एग्जिस्ट मीन्स यू हैव टू, डू नॉट एग्जिस्ट मीन्स इट शुड बी इक्वल, तो बॉन्डिंग और नॉन एंटी बॉन्डिंग जो है इक्वल होगा, तो आप निकाल सकते हैं यूजिंग दिस कॉन्फिगरेशन. ओके स्टूडेंट्स, तो दिस इज अबाउट द मॉलिकुलर ऑर्बिटल डायग्राम एंड कॉन्फिगरेशन. ओके इवन यू कैन फाइंड आउट द स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी ऑफ द गिवन मॉलिक्यूल. ओके और पैरामैग्नेटिक डाईमैग्नेटिक बिहेवियर देखने के लिए आपको क्या करना है, यू हैव टू सी द व्हाट, यू हैव टू सी द नंबर ऑफ पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स एंड द नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स. इफ इट इज पेयर्ड दैट मीन्स
इट इज़ अ डाई मैग्नेटिक एंड इफ इट इज़ अनपेयर्ड इट इज़ अ पैरा मैग्नेटिक. ओके सो नाउ नेक्स्ट दिस इज अबाउट द मॉलिकुलर डायग्राम मॉलिकुलर ऑर्बिटल डायग्राम फॉर द गिवन मॉलिक्यूल्स. रिमेंबर कॉम्बिनेशन होगा बॉन्डिंग बनेगा एंटी बॉन्डिंग बनेगा बॉन्डिंग हैविंग द बॉन्डिंग मॉलिकुलर ऑर्बिटल हैविंग द लोअर एनर्जी एंड द एंटी बॉन्डिंग हैविंग द हायर एनर्जी. और यहाँ पे फिलिंग कैसे होगा अकॉर्डिंग टू द अबव प्रिंसिपल लोअर लेवल से एनर्जी हायर लेवल में जाएगा इलेक्ट्रॉन फिलिंग टेक प्लेस इन दिस वे. ओके नाउ नेक्स्ट कम्स द हाइड्रोजन बॉन्डिंग. हाइड्रोजन बॉन्डिंग ओके व्हाट डू मीन बाय हाइड्रोजन बॉन्ड. व्हेन ए हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स लाइक नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरिन. ओके नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरिन आर अटैच टू हाइड्रोजन फॉर एग्जाम्पल HF, NH एंड OH. NH इज अवेलेबल इन द ऐसे तो NH थ्री फॉर्म में आप देख लेंगे इसे आप H2O फॉर्म में देखते हैं ये तो HF फॉर्म में एग्जिस्ट है. ओके तो हियर यू विल फाइंड वेन अ हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स दैट मीन्स दिस वन इज द हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट दिस वन इज द हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट दिस वन इज द हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स. ओके अटैच टू द हाइड्रोजन टू फॉर्म अ कोवेलेंट बॉन्ड एंड द इलेक्ट्रॉन्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड्स आर शिफ्टेड टूवर्ड्स द मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स एंड थस अ पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप्स ऑन हाइड्रोजन एटम्स. ओके एंड विच फॉर्म्स ए बॉन्ड विद द अदर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स एंड दिस बॉन्ड इज नोन एज द हाइड्रोजन बॉन्ड. हियर यू विल फाइंड दिस इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव सो हियर डेवलप्स अ पार्शियल नेगेटिव कैरेक्टर हियर डेवलप्स अ पार्शियल पॉजिटिव कैरेक्टर एंड बिकॉज ऑफ हियर ऑल्सो नेगेटिव कैरेक्टर पार्शियल पॉजिटिव कैरेक्टर एंड बिकॉज ऑफ दिस पार्शियल नेगेटिव एंड पार्शियल पॉजिटिव कैरेक्टर इट इज गोइंग टू मेक बॉन्ड विद द फॉर एग्जाम्पल HF मॉलिक्यूल. हाउ इट इज फॉर्म्ड HF मॉलिक्यूल जब आप देखेंगे तो इट फॉर्म्स अ अभी नेक्स्ट HF मॉलिक्यूल के साथ ये बॉन्ड बनाएगा लाइक दिस एंड दिस बॉन्ड इज कॉल्ड द हियर पार्शियल पॉजिटिव पार्शियल नेगेटिव हियर पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव पार्शियल हियर दिस बॉन्ड. ओके बिटवीन दिस इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स एंड दिस वन इज द इलेक्ट्रो पॉजिटिव हाइड्रोजन एटम्स एंड दिस फॉर्म्स द हियर फॉर्म्स द हाइड्रोजन बॉन्ड. ओके सो द हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्मेशन टेक्स प्लेस इन टू वेज इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग एंड इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. ओके सो इन द इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग यू विल फाइंड दैट इट इज फॉर्म बिटवीन द टू डिफरेंट मॉलिक्यूल्स ऑफ द सेम और डिफरेंट कंपाउंड्स. फॉर एग्जाम्पल हियर यू विल फाइंड बिटवीन टू डिफरेंट यस मॉलिक्यूल्स दो डिफरेंट मॉलिक्यूल है एक HF है और दूसरा HF है लेकिन ये सेम है. ओके ये सेम है सेम के साथ क्या बनाया हाइड्रोजन बॉन्ड बनाया बिटवीन दैट मीन्स इट इज फॉर्म बिटवीन टू डिफरेंट मॉलिक्यूल्स ऑफ सेम हियर इज द एग्जाम्पल ऑफ सेम कंपाउंड्स. एग्जाम्पल इज HF और इवन वाटर मॉलिक्यूल्स आप देखेंगे वाटर एक वाटर मॉलिक्यूल दूसरे वाटर मॉलिक्यूल के साथ क्या करता है हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है दैट मीन्स ओ एच एच देन अगेन इट फॉर्म्स नेक्स्ट एच ओ ऐसे करके बॉन्ड बनाता है. ओके लाइक दिस द वाटर जो है फॉर्म्स द हाइड्रोजन बॉन्ड विथ सेम मॉलिक्यूल. ओके नाउ कम्स द नेक्स्ट व्हाट इज इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. इन द इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग इन दिस टाइप हाइड्रोजन एटम इज इन बिटवीन द टू हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव फ्लोरिन नाइट्रोजन ऑक्सीजन एटम्स प्रेजेंट इन द सेम मॉलिक्यूल्स वेर एज इन दैट केस यू विल फाइंड इट इज बिटवीन द one molecule of HF and the another molecule of HF but in this case in intramolecular hydrogen bonding you'll find the hydrogen bond is formed between the same molecule that is between hydrogen and oxygen and within the same molecule it takes place this is the intramolecular hydrogen bonding intramolecular hydrogen bonding. Okay, that means in the same molecule you will get the you will see the hydrogen bond.